क्या हर्निया सर्जरी अगर करना है तो क्या मैश हमेशा ही लगती है? इज मैश रिपेयर ऑलवेज नेसेसरी फॉर एन हर्निया रिपेयर? वेल, द आंसर डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ हर्निया। अगर आपको इंग्विनल हर्निया है और आपकी उम्र 18 साल से नीचे है या यंग और एडोलेसेंस हैं जिनमें ग्रोइंग एज है, प्यूबर्टी में हो, आपका ग्रोथ होगा शरीर में, उनमें हम नॉन मैश रिपेयर करते हैं, स्पेशली फॉर इंग्विनल हर्निया, बिकॉज उसमें टिश्यू ग्रोथ आगे बढ़ने के चांसेस होते हैं, सो हम मैश उसमें नहीं लगाते हैं।